यह सोच बिल्कुल गलत है क्योंकि शिक्षा का मतलब यह नहीं कि शिक्षा प्राप्त करके अच्छे नौकरी करें बल्कि शिक्षा का उदेश आपको गनाय पदाई करना है यह नहीं कि शिक्षा का मतलब नौकरी पाना होगा तब तक समाज में नौकरी पैदाउंगे मालिक शिक्षा प्राप्त करनाय लगे इधर किया करम किसी पे और इधर जटा दिया नमाज पढ़के आए और शराब मांगने लगे नमाज पढ़के आए सुखनवरों ने खुद बना दिया सुखन को एक मजाख सुखनवरों ने खुद बना दिया सुखन को एक मजाख जराजी दाद क्या मिली खिताब मांगने हैं तेरी हर बात महबत में गवारा करके दिल के बाजार में बैठे हैं खसारा करके आते जाते हैं कई रंग मेरे चहरे पर लोग लेते हैं मज़ा जिकर तुम्हारा करके मुन्तजिर हूँ के सितारों की जरा आख लगे चांद को छट पे बुला लूँगा इशारा करके जितने अपने थे सब पर आये थे जितने अपने थे सब पर आये थे हम हवा को गले लगाये थे हवा को गले लगाये थे जितनी कसमे थी सब थी शर्मिंदा जितने वादे थे सर जुकाये थे जितने आसू थे जितने आसू थे सब थे बेगाने जितने महमा थे बिन बुलाये थे साब किताबे पढ़ी पढ़ाई थी सारे कसे सुने सुनाये थे एक बंजर जमी के सीने में एक बंजर जमी के सीने में मैंने कुछ आसमा उगाये थे मैंने कुछ आसमा हुगाये थे सिर्फ दो गूट प्यास की खातिर उम्र भर धूप में नहाये थे हाशिये पर खड़े हुए हैं हम हाशिये पर खड़े हुए हैं हम हमने खुद हाशिये बनाये थे काउन जालिम है यहाँ जुल्म हुआ है किस पर क्या क्या खबर आएगी अखबार को तै करना है सहाब अपने घर में मुझे क्या खाना पकाना क्या है यह भी मुझको नहीं सरकार को तै करना है को तीरी परचाई है कि मेरे घर से नहीं जाती है तेरी परचाई तेरी परचाई मिरे घर से नहीं जाती है है तो कहें मेरे अंदर से नहीं जाते हैं वाव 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 जो दुनिया को सुनाई दे उसे कहते हैं खामोशी वो जो आखों में दिखाई दे उसे तूफान कहते हैं जो दुनिया को सुनाई दिये उसे कहते हैं खामोशी जो आँखों में दिखाई दे उसे तूफान कहते हैं और मेरे मेरे अंदर से मेरे अंदर से मेरे अंदर से एक एक करके सब कुछ हो गया रुखसत मगर एक चीज बाकी है जोसे इमान कहते है मैं अकेला उदास बैठा था मैं अकेला उदास बैठा था शाम में कहकहे लगाए थे मैं अकेला उदास बैठा था शाम में कहकहे लगाए थे है गलत उसको बेवफात कहना हम कहां के दुले दुलाए थे हैं गलत उसको बेवपा कहना हम कहां के दुले दुलाए थे आज कांटों भरा मुकद्दर है हमने गुल भी बहुच खिलाए थे मैं जब मर जाओ तो मेरी अलब पहचान लिख देना मैं जब मर जाओ तो मेरी अलब पहचान लिख देना लहू से मेरी पेशानी पे हिंदुस्तान लिख देना आए के फैसला जो कुछ भी हो मन्सूर होना चाहिए चंग हो या इश्क हो भरपूर होना चाहिए और कट चुकी है उम्र सारी जिनकी पत्थर तोड़ते हैं अब तो इन हाथों में तोहे नूर होना चाहिए हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं महबत की इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं जो ये दिवार का सुराख है साजिश का हिस्सा है मगर हम इसको अपने घर का रोशंदान कहते हैं पूश्ते क्या हो पूश्ते क्या हो के रुमाल के पीछे क्या है अरे पूश्ते क्या हो के रुमाल के पीछे क्या है फिर किसी रोजी ये सेला आप दिखाएंगे तो बलाती है मगर जाने का नए बलाती है मगर जाने का नए जाने का नए बुलाती है बुलाती है मगर जाने का नई ये दुनिया है इधर जाने का नई और मेरे बेटे किसी से इश्क कर मगर हद से खुजर जाने का नई तुफानों से आख मिलाओ, सैलाबों पर वार करो, मल्लाहों का चक्कर छोड़ो, तैर के दरिया पार करो, खुलों की दुखाने खुलो, खुश्भू का प्योपार करो, इश्ख खता है, तो ये खता एक बार नहीं, साव बार करो, जूट से, सच से, जिस से भी यारी रखे हैं, आप तो अपनी तकरीर जारी रखें, इन दिनों आप मालिक हैं बाजार के, जो भी चाहें वो खीमत हमारी रख़्ा कि वो मुकमल भी हो ये जुरूरी नहीं योजनाएं मगर ढेर सारी रख़्ा जिन्दगी की हर कहानी बेसर हो जाएगा जिन्दगी की हर कहानी बेसर हो जाएगी हम न होंगे तो ये दुनिया दर्बदर हो जाएगी पाओं पत्थर करके छोड़ेगी अहाँ अगर रुक जाईए अहाँ वाह चलते रहिए तो जमी भी हम सफर हो जाएगी आख के पास कभी मौम को लाकर देखूं वो इजाज़त तो तुझे हाथ लगा कर देखूं किया बात है वो इजासत नो तुझे हाथ लगा कर देखूर दिल का मंदिर बड़ा कि वीरान नदर आता है सोचता हूँ तेरी तzdवीर लगा कर देखूर जवानियों में जवानी को धूल करते हैं जो लोग भूल नहीं करते वो भूल करते हैं आज करताओं के रास्ते में फिर वही पैरों का चक्कर आ गया रास्ते में फिर वही पैरों का चक्कर आ गया जन्वरी गुजरा नहीं था और दिसंबर आ गया रास्ते में फिर वही पैरों का चक्कर आ गया जन्वरी गुजरा नहीं था और दिसंबर और दिसंबर आ गया ये शरारत है ये शरारत है सियासत है कहे साजिश कोई शाख पर फल आए इससे पहले पतर आगया सिर्फ खंजर ही नहीं आखों में पाहनी चाहिए ऐ खुदा दुश्मन भी मुझको खांदानी चाहिए मैंने अपनी खुश्मांखों से लगन चपका एक समंदर कह रहा था मुझको पाहनी चाहिए सूरच इतारे चांद मेरे साथ में रहे जब तक तुम्हारे हाथ मेरे हाथ में रहे शाखों से दूर जाए फोपते नहीं हैं हम आंधी से कोई कह दे के उखात में रहे मेराओं के अंधेरे चारों तरफ साएं साएं करने लगे चराख आत उठाकर दुआएं करने लगे सलीखा जिनको सिखाया था हमने चलने का वो लोग आज हमें दाएं बाएं करने लगे अंदर का जहर चूम लिया अंदर का जहर चूम लिया धूल के आ गए कितने शरीफ लोग थे जब खुल गया अंदर का जहर चूम लिया धूल के आ गए कितने शरीफ लोग थे जब खुल के आ गए सूरज से जंग जीत में निकले थे बेवकूफ सारे सिपाई मौन के धूल के खुल के आ गए इश्क में जीत के आने के लिए काफी हूँ मैं अकेला ही समाने के लिए काफी हूँ सिर्फ एक बार मेरी नीद का ये जान कटे जाग जाओं तो जगाने के लिए काफी हूँ एक अखबार हूँ आखात ही क्या मेरी मगर शेहर में आग लगाने के लिए काफी हूँ और मेरे बच्चो मुझे दिल खोल के तुम खर्च करो मैं अकेला ही कमाने के लिए काख़। कहता हूँ कि जवानियों में जवानी को धूल करते हैं जो लोग भूल नहीं करते भूल करते हैं जवानियों में जवानी को धूल करते हैं जो लोग भूल नहीं करते भूल करते हैं अगर अनार कली है सबब बगावत का सलीम हम तेरी शर्ते कबूल करते हैं जिन्दगी की हर कहानी बेसर हो जाएगी नहीं बेसर हो जाएगी जिन्दगी की हर कहानी बेसर हो जाएगी हम ना होंगे तो ये दुनिया दर्बदर हो जाएगी वाह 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 जिंदगी की हर कहानी बेसल हो जाएगी वाह वाह नहोंगे तो ये दुनिया तरबगर हो जाएगी पाओं पत्थर करके छोड़ेगी अहाँ अगर रुक जाईए अहाँ वाह चलते रहिए तो जमी भी हम सफर हो जाएगे मुझे हिसाब तो दे और तेरे बदन की लिखावट में है उतार चड़ाओ तेरे बदन की लिखावट में है उतार चड़ाओ मैं तुझको कैसे पढ़ूंगा मुझे किताब तो दे रोज तारों को नमाईश में खलल पड़ता है यह जिन्दगी सवाल थी जवाब मांगने लगे ये जिन्दगी सवाल थी, जवाब मांगने लगे, परिष्टे आके खाब में हिसाब मांगने लगे, ये जिन्दगी सवाल थी, ये जिन्दगी सवाल थी, जवाब मांगने लगे, परिष्टे आके खाब में हिसाब मांगने लगे, मैं जुगनुमों को मू लगाके अमनेबं 001 पड़ गया यह बेवाखू मुझे से आसता हांना ऐटिए लबों के भूर लबों पर ए undoubtedly मानेगी हत रूल है यह आर गात कर Deutsch लो कि फूल लवों के फूल का लबों पर हिला के मानेगी मैं गीत हूँ वो मुझे गुनगुना के माने गया है वाँ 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 वी है उसकी आँखों में पर तोलता हुआ सा नशा वो आज मेरे परख्चे उड़ा के माने गया अभी गनीमत है सबर मेरा अभी लबालब भरा नहीं हूँ वो मुझे को मुर्दा समझ रहा है वो से लोग में भरा नहीं हूँ कह रहा हूँ कि वो मुझे को मुर्दा समझ रहा है वो कह रहा है कि कुछ दिनों में मिटा के रख दूँगा नसली तेरी है उसकी आदक डरा रहा है मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो आसमा लाए हो ले आओ जमी पर रख दो अब कहां ढूंडने जाओगे हमारे खातिल अब कहां ढूमने जाओगे हमारे खातिल आप तो कतल का इल्जाम हमी पर रख दो राज जो कुछ हो इशारों में बता भी देना हाथ जब उससे मिलाना तो दबा भी देना हाथ जब उससे मिलाना तो दबा भी देना और वैसे इस खत में कोई बात नहीं है फिर भी एहतियातन इसे पढ़ लो तो जला भी देना सुला चुकी थी ये दुनिया थपक थपक के मुझे सुला चुकी थी ये दुनिया थपक थपक के मुझे जगा दिया तेरी पाजेब ने खड़क के मुझे कोई बताए कि मैं इसका क्या इलाज करूँ परेशा करता है ये दिल धड़क धड़क के मुझे जहालतों के अधेरे मिटा के लौट आया मैं आज सारी किताबे जला के लौट आया जहालतों के अधेरे मिटा के लौट आया मैं आज सारी किताबे जला के लौट आया और वो अब भी रेल में बैठी सिसक रही होगी मैं अपना हाथ हवा में हिला के लौट आ मैं अपना हाथ हवा में हिला के लौट आया और खबर मिली है खबर मिली है के सोना निकट रहा है वहाँ मैं जिस समीन पे टोकर लगा के लौट आया अकेले में मिलकर जहां जोड़ दूँगा उसे जहां जहां से वो टूटा है जोड़ दूँगा उसे और मुझे वो छोड़ गया ये कमाल है उसका जहां जहां से वो टूटा है जोड़ दूँगा उसे मुझे वो छोड़ गया ये कमाल है उसका इरादा मैंने किया था कि छोड़ दो अब अपने लहजे में नरमी बहुत ज्यादा है नए परस में नए जंग का इरादा है और मैं अपनी लाश लिए फिर रहा हूँ कांदे पर यहां समीन की कीमत बहुत जियाला आरे बाब बाब बाब